फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड्स क्या होते हैं या मेम्ब्रेन वाले कीबोर्ड क्या होते हैं? इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है? सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम जानेंगे मैकेनिकल और मेम्ब्रेन कीबोर्ड क्या होते हैं, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है और हमें कौन सा यूज करना चाहिए। सो फ्रेंड्स, डिटेल वीडियो आज की होने वाली है मैकेनिकल और मेम्ब्रेन कीबोर्ड के ऊपर। सो फ्रेंड्स, फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं हमारे मेम्ब्रेन कीबोर्ड के बारे में। नॉर्मली फ्रेंड्स, आप जो कीबोर्ड यूज करते हो मोस्टली मेम्ब्रेन वाले कीबोर्ड ही होते हैं, जो कि काफी सस्ते होते हैं रादर देन मैकेनिकल कीबोर्ड। सो फ्रेंड्स, ये जो मेम्ब्रेन कीबोर्ड होते हैं ये बेसिकली 3 पार्ट्स में डिवाइड होते हैं, यानी कि इसकी जो वर्किंग है उसमें 3 ही पार्ट्स होते हैं। फर्स्ट वन आपके ऊपर हो जाते हैं स्विचेस, देन उसके नीचे आ जाती है आपकी मेम्ब्रेन जिसपे आपके रबड़ के डोम बने होते हैं काफी सारे। देन उसके बाद में नीचे आ जाती है रजिस्टर पैड। जब आप अपना कोई भी की प्रेस करते हो उसके साथ नीचे रबर डोम है वो भी प्रेस हो जाता है। देन नीचे जो आपकी रजिस्टर पैड होती है उसके साथ उसका कॉन्टेक्ट बन पाता है। तो जब ये सर्किट कंप्लीट हो जाता है देन आपके जो कंप्यूटर है उसको इनपुट चली जाती है कि आपने ये वाली की प्रेस करनी है, चाहे ये वाली की आपने डिस्प्ले पे शो करनी है। तो ऐसे आपका जो मेम्ब्रेन कीबोर्ड है वो वर्क करता है। सो फ्रेंड, ये वाले जो मेम्ब्रेन कीबोर्ड होते हैं ये मोस्टली आपको मेम्ब्रेन वाले सभी जगह मिल जाएंगे। जैसे आप अपना घर का रिमोट ही देख लीजिए, उसमें भी आपका मेम्ब्रेन वाला कीपैड होगा। जब आप कोई कैलकुलेटर ले लीजिए उसमें भी आपको मेम्ब्रेन कीपैड मिलेगा, जो कि काफी कह लीजिए चीप क्वालिटी की वजह से ये नॉर्मली सभी जगह पर यूज किया जाता है। फ्रेंड्स, हमारे जो मेम्ब्रेन कीबोर्ड होते हैं इसे हमें रबर डोम कीबोर्ड भी बोल देते हैं कुछ लोग। देन फ्रेंड, अब बात करते हैं हम मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। मैकेनिकल कीबोर्ड फ्रेंड्स, जो हमारे मेम्ब्रेन वाले कीबोर्ड होते हैं उससे काफी ज्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, बट इनका जो यूज है वो नॉर्मली जो प्रोफेशनल जो टाइपिस्ट होते हैं या जिनका टाइप से रिलेटेड ज्यादा काम होता है, जहाँ इवन गेमर्स जो होते हैं वो इनका ज्यादातर यूज करते हैं। नॉर्मल कंज्यूमर लेवल पे ये बहुत ही ज्यादा कम यूज होता है। रीजन उसका ये है कि कुछ लोगों को तो मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में पता ही नहीं होता ये मैकेनिकल कीबोर्ड क्या होता है, इसकी वर्किंग क्या होती है। दूसरा है इसका प्राइस वाइज ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड से काफी एक्सपेंसिव होते हैं। जहां तक कि आपका जो मेम्ब्रेन कीबोर्ड है वो 200-300 रुपए से स्टार्ट हो जाता है, बट ये आपके जो मैकेनिकल कीबोर्ड होते हैं अगर नॉर्मली मैं बात करूं तो 3-4 हजार से स्टार्टिंग ही होती है इनकी। इससे नीचे भी आते होंगे, बट जो बेस्ट क्वालिटी का मैं आपको स्टार्टिंग रेंज बता रहा हूँ 3 से 4 हजार से स्टार्ट होता है। देन फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इसकी वर्किंग के बारे में। मैकेनिकल कीबोर्ड वर्क कैसे करता है? बेसिकली फ्रेंड्स, इसमें 3 पार्ट्स होते हैं। फर्स्ट वन आपका हो जाता है 2 मेटल के कॉन्टेक्टर, देन नेक्स्ट वन आ जाता है आपका प्लंजर, देन इसमें एक स्प्रिंग होता है। तो होता क्या है, जब भी आप कोई की प्रेस करते हो देन आपका जो प्लंजर है विद द हेल्प ऑफ स्प्रिंग वो इन दोनों मेटल कांटेक्ट के पॉइंट के बीच एक कांटेक्ट बना पाता है, जिससे आपके जो कीबोर्ड है वो आपके सिस्टम तक एक सिग्नल भेजता है कि आपने ये वाली पर्टिकुलर की प्रेस करनी है। तो ऐसे ही आपकी इसकी जो वर्किंग होती है। देन वहीं फ्रेंड्स, आपको इस मैकेनिकल कीबोर्ड में काफी तरीके की कीज मिल जाती हैं, जैसे आपकी लीनियर कीज होगी, देन टैक्टिकल बम्प की होगी, देन ऑडिबल क्लिकीज की होगी, देन मोर फोर्स वाली की होगी जिसमें आप काफी ज्यादा फोर्स लगाना पड़ता है उसको प्रेस करने के लिए। बेसिकली फ्रेंड्स, हमारी जो टैक्टिकल बम्प की होती है उसमें क्या होता है, आपको एक प्रॉपर फीडबैक मिलती है, आपको एक बम्प की तरह फीडबैक मिलती है। देन हमारी जो लीनियर की होती है उसमें आपको बम्प तो नहीं मिलता, बट वो जो नॉर्मल जो होती है उसमें आपको कोई भी साउंड नहीं मिलेगी। ये मोस्टली आपकी जो साइलेंट कीबोर्ड होते हैं। देन उसके बाद में ऑडिबल क्लिकी साउंड वाले आ जाते हैं, जिसमें आप जब टाइप करोगे तो टिक टिक करके काफी ज्यादा आवाज आएगी। देन कुछ जो हमारे कीज होती हैं उनमें आपका काफी ज्यादा फोर्स लगता है, वो डिपेंड करता है आपने कौन सा कीबोर्ड चूज किया था। देन फर्दर फ्रेंड, आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर 2 मेनली कंपनियां हैं जो स्विचेस को बनाती है ज्यादातर। फर्स्ट वन आपकी है चेरी एमएक्स, देन सेकंड वन है रेजर एमएक्स। इनमें भी ये भी कंपनियां अलग अलग तरीके से स्विचेस बनाती हैं। जैसे अगर बात करूं चेरी एमएक्स की, तो इसमें आपको काफी तरीके के स्विचेस मिल जाएंगे, जैसे रेड में हो गए, ब्लू कलर, ब्लैक, ग्रीन, ब्राउन, क्लियर स्विचेस, देन सिल्वर स्विचेस। इसी तरीके से और भी काफी तरीके से ये कीबोर्ड आपके जो स्विचेस हैं उनको बनाती हैं। ये जो फ्रेंड्स मैंने आपको अलग अलग कलर बताए हैं इन पर मैं फर्दर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। ये जो कलर होता है मेनली कलर का डिफरेंस नहीं है, इनकी जो क्वालिटी है उसमें भी इसका डिफरेंस आता है। मतलब यानी कि अगर मैं बात करूं यहाँ पर ब्लू कलर की, तो इसमें आपको लाउड साउंड मिलेगी, यानी कि टिक टिक की जो आवाज होती है
अगर आपका ब्लू कलर वाले स्विचेस होंगे तो इसमें आपको ज्यादा साउंड मिलेगी। तो इसी तरीके से बाकी की भी अलग अलग वर्किंग होती है, कुछ लीनियर होते हैं, कुछ ज्यादा आवाज वाले होते हैं, कुछ ज्यादा फोर्स लगा के की प्रेस करने वाले होते हैं। तो वहीं अगर बात करें हम रेजर के बारे में, तो रेजर में भी फ्रेंड्स आपको काफी तरीके के स्विचेस मिल जाएंगे, जैसे येलो स्विचेस हो गए, ऑरेंज कलर के स्विचेस हो गए, देन ग्रीन कलर के स्विचेस हो गए। देन फ्रेंड इसके अलावा और भी एक तरीके के स्विचेस आते हैं जिसको हम बोलते हैं ऑप्टो मैकेनिकल स्विचेस। जैसे कि आपके जो नॉर्मल स्विचेस होते हैं उसमें दो मेटल के कॉन्टेक्ट पॉइंटर होते हैं, बट इसमें क्या होता है, मेटल कॉन्टेक्ट पॉइंटर की बजाय एक लेजर लाइट होती है, देन एक लाइट सेंसर होता है जो कि दो मेटल कॉन्टेक्ट पॉइंट का काम करता है। जब भी आपने कोई की प्रेस करनी होती है, देन आपका जो लाइट सेंसर है, देन आपका जो लेजर लाइट है, उन दोनों के बीच में कॉन्टेक्ट बन पाता है। देन अगर आपने नई स्विच प्रेस करना तो देन वो आपका जो कॉन्टेक्ट है उन दोनों के बीच में से कट जाता है। तो ऐसे ये मेनली वर्क करता है। देन वहीं अगर फ्रेंड मैं बात करूँ आरजीबी लाइट की, तो आपको दोनों तरीके के जो कीबोर्ड है, चाहे वो मेम्ब्रेन हो चाहे मैकेनिकल हो, दोनों में आपको आरजीबी लाइट मिल जाएगी। देन वहीं अगर बात करूँ इसमें जो स्पेशल कीज होती हैं जो कि मोस्टली गेमर्स यूज करते हैं, जिसको आप पर्टिकुलर कोई कमांड दे सकते हो, वो वाली की भी आपको मेम्ब्रेन कीबोर्ड में भी मिल जाएगी, देन आपको मैकेनिकल कीबोर्ड में भी मिल जाएगी। सो फ्रेंड्स आपको मैकेनिकल और मेम्ब्रेन कीबोर्ड के बीच में जो डिफरेंस होता है उसके बारे में आपको पता लग गया होगा। सो फ्रेंड्स अगर आपकी इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, तो सिंपली आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। देन फ्रेंड अगर आपको वीडियो ये पसंद आई है तो लाइक शेयर कर दीजिए, देन मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो फ्रेंड्स इतनी बातें करते हुए हैव ए गुड डे, गुड बाय, थैंक्स।